हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ऑस्ट्रेलियन पैरस वर्ल्ड ऑफ कलर्स। भाई आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है भाई समर सीड मिक्स के ऊपर बजीज के लिए। भाई मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई है भाई इस टॉपिक पे, पर भाइयों का कमेंट आ रहा था और व्हाट्सएप पे पूछ रहे थे भाई कि सीड मिक्स के ऊपर दोबारा वीडियो बना दो, और समझ में नहीं आई थी तो भाई मैं दोबारा लाया हूँ भाई आपके लिए वीडियो। तो भाई शुरू करते हैं वीडियो। भाई शुरू करने से पहले मैं कहना चाहता हूँ भाई, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो और आपने सब्सक्राइब नहीं करा है भाई, तो आप पहले जाके सब्सक्राइब कर लो भाई, लाइक करो और कमेंट कर दो भाई। और भाई लाइक करना भाई और शेयर करना भाई वीडियो को। तो भाई मैं आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो लाता रहूँगा अच्छे अच्छे टॉपिक पर बजीज के रिलेटेड। तो भाई शुरू करते हैं वीडियो। आज मैं प्रॉपर्ली भाई आपको बता दूंगा समर सीड मिक्स के ऊपर जो मैं देता हूँ बजीज को अपने, और भाई उससे अच्छे मेरे पास अच्छे एक्टिव रहते हैं भाई बर्ड्स, और बीमार बहुत कम ही होते हैं भाई, और होते हैं तो भाई मैं आपके साथ शेयर भी करता हूँ भाई। तो मैं आपके साथ दवाई वगैरह भी बताऊँगा भाई, तो आप मेरा चैनल देखते रहो भाई और सब्सक्राइब करो भाई। तो चलो भाई अपने टॉपिक पर आते हैं भाई। आज समर सीड मिक्स के ऊपर मैं दोबारा वीडियो बना रहा हूँ, अच्छी तरह वीडियो बनाऊँगा भाई समर सीड मिक्स के ऊपर। तो भाई शुरू करते हैं वीडियो। तो भाई पहले चीज़ तो भाई आप जानते ही हो, बारीक कंगनी। ये तो भाई देसी कंगनी होती है, ये तो सबको पता ही है भाई, चिड़िया विड़िया जो पालते हैं तो वो तो अक्सर भाई कंगनी से पालते हैं भाई बस। पर कंगनी नहीं देनी चाहिए भाई, और भी सीड उसमें मिक्स करके देनी चाहिए समर्स में भी। देख सकते हो भाई कंगनी तो आप सब जानते ही होंगे भाई। कंगनी मैंने ली है भाई 1 किलो, 1 किलो के करीब कंगनी है भाई ये। मैं भी जाके लाया हूँ भाई आपके लिए वीडियो बनाने के लिए, और मेरे पास ख़त्म भी हो रहा था भाई मिक्स सीड भाई इनका, तो मैंने सोचा वीडियो भी बना देता हूँ साथ में। तो भाई 1 किलो कंगनी है ये। तो भाई कंगनी तो आप जानते ही होंगे। तो भाई दूसरा सीड है भाई बाजरा। भाई बाजरा है, मैं बाजरा भी देता हूँ भाई। बाजरा भी भाई आता है समर सीड मिक्स में। भाई बाजरा आपको लेना है 1 पाव के करीब लिया है भाई मैंने बाजरा ही। 1 किलो कंगनी में 1 पाव ही बाजरा डालूंगा भाई। मेरे बर्ड्स ज़्यादा बाजरा खाते नहीं हैं, और पर फिर भी मैं देता हूँ भाई, क्योंकि मुझे भाई ये थोड़ा बहुत खा लेते हैं, थोड़ा बहुत ही खाते हैं भाई, ज़्यादा पसंद नहीं करते बाजरा। पर भाई आपको देना चाहिए भाई, ताकतवर होता है भाई बाजरा बहुत, और इनके लिए एक्टिव रखता है भाई, और इनको बीमारी से भी बचाता है भाई। इन मतलब बहुत आसानी से बीमारी पकड़ती नहीं है भाई। तो आपको बाजरा जरूर देना है भाई। भाई ये बाजरा भी भाई नॉर्मल बाजरा नहीं है भाई, बारीक वाला बाजरा है, बिल्कुल बारीक वाला। ये चिड़िया वाला बाजरा आता है भाई, चिड़िया वाला मैं लेके आया हूँ अभी। भाई आपको बीज वाली दुकान पे बता देना, उसे बता देना कि बारीक वाला बाजरा चाहिए, वो बारीक वाला दे देगा भाई आपको। ये बारीक वाला कहते हैं भाई इसे बाजरा। और भाई मैंने ये लिया है 1 पाव के करीब। 1 किलो कंगनी में भाई मैं 1 पाव बाजरा डालूंगा बारीक वाला। बारीक वाला भाई मैंने आपको दिखा दिया, बारीक वाला ये बारीक होता है भाई बहुत। भाई देखो भाई बारीक है ये, नॉर्मली बाजरा मोटा होता है भाई। तो ये बारीक वाला लेना है आपको। चिड़िया भाई यही खाती हैं बजीज ऐसी भाई, और फिंचेस भी भाई बाजरा अगर खाएंगे तो बारीक वाला ही खाएंगे, मोटा बहुत ही कम खाती हैं भाई। और भाई तीसरा सीड देता हूँ मैं, आप देख सकते हो भाई जौ। भाई गर्मियों में आपको जौ भी देनी है भाई, जौ ठंडी होती है तासीर इसकी, तो आपको भाई जौ देनी है गर्मियों में। भाई मैं भी 1 पाव के करीब लाया हूँ जौ भी। तो भाई आपको 1 किलो कंगनी में 1 किलो कंगनी में 1 पाव बाजरा, 1 पाव जौ। आप देख सकते हो भाई जौ, आप कह रहे थे भाई जौ ऐसी होती हैं, ये आपको आसानी से मिल जाएगी भाई बीज की दुकानों पे, सीड वगैरह की दुकानों पे। भाई 1 पाव मैंने जौ ली है, 1 पाव बाजरा और 1 किलो कंगनी। ठीक है भाई, आप दोबारा सुन लो। एक पाव मैंने बाजरा लिया है, 1 पाव बाजरा लिया है, 1 पाव जौ ली है, और 1 किलो कंगनी ली है, बारीक वाली देसी कंगनी ली है मैंने। ओके भाई। और भाई चौथा सीड भी देता हूँ भाई, पर वो मुझे मिला नहीं भाई अभी फ़िलहाल भाई, वो है सनफ्लावर सीड। वो भी देने हैं भाई सनफ्लावर सीड मुझे अभी भाई, वो मिले नहीं है। मैं बहुत सारी दुकानों पे घूमा भी था, पर वो भाई मैंने सोचा आपको दिखा दूंगा वो वाला भी जब दूंगा। तो भाई वो मुझे मिला नहीं। वो सूरजमुखी के बीज आते हैं भाई, वो भी देते हैं भाई। मैं जब मुझे मिल जाएगा मैं वो बता दूंगा आपको, उसका अलग से ही टॉपिक बनाऊंगा भाई। वो भी देना है आपको, 1 पाव के करीब ही देना है भाई सूरजमुखी भी।
1 पाव के करीब देने हैं भाई सूरजमुखी भी डाल के। वो भाई मैं अलग से वीडियो बना दूंगा उस पर भाई, अभी आए नहीं थे। मैं सोच तो रहा था भाई बहुत लेके ही आऊँगा भाई, पर मिले नहीं भाई, क्या कर सकते हैं भाई। तो भाई इसलिए मैं आपके लिए बाद में वीडियो बना दूंगा उस पर। अभी फ़िलहाल आपको बस, अगर आपको भी नहीं मिलेंगे भाई सूरजमुखी, अभी आए नहीं है तो आपको भी नहीं मिलेंगे, तो भाई आप तीनों सीड मिक्स करके ही भाई आप समर सीड मिक्स बना लो। यही बेस्ट सीड मिक्स है भाई समर के लिए। और आपको भाई बाजरा मैं फिर दोबारा बता दूंगा, आपको बारीक वाला लेना है भाई, बारीक वाला है बाजरा। अब देख लो भाई, पास से देख लो, ये बहुत बारीक वाला बाजरा है भाई। ये चिड़िया वाला बाजरा भी कहते हैं इसे, वो अपने आप समझ जाएगा भाई दुकान वाला सीड वाला। तो भाई यही है भाई समर सीड मिक्स। तो भाई मैं इसे मिक्स करके भी बताऊंगा भाई। तो भाई वही है, बस 1 किलो कंगनी में भाई 1 पाव बाजरा और 1 पाव ही ज्यों मिक्स करनी है भाई। और आपका सीड मिक्स तैयार है भाई, समर सीड मिक्स बजीज के लिए। ये बजीज कोई नहीं, आप लवबर्ड वगैरह को भी देख सकते हो, पर लवबर्ड भी सही से खा लेंगे भाई, फिंचेस भी खा लेंगे भाई, फिंचेस के लिए भी वो होता है। तो भाई कॉकटेल वगैरह भी चल जाएगा भाई सीड ये वाला। और भाई अगर आपके पास रिंग नेक है तो भाई आप कंगनी, भाई वो रिंग नेक खाएगा नहीं, तो आप बाजरा ज़्यादा कर लो भाई। मैंने तो, मेरे पास बजी है इसलिए मैंने भाई कंगनी पसंद करते हैं भाई बजी, तो इसलिए भाई कंगनी ली है मैंने। आपके पास अगर रिंग नेक वगैरह है तो भाई, अगर आपके पास रॉ पैरेट भी है भाई, पहाड़ी जो कहते हैं भाई, रिंग नेक का बड़ा होता है पहाड़ी, तो भाई आपको उसके लिए तो भाई आप कोई सा भी बाजरा यूज़ कर लो। बाजरा उसके लिए तो नॉर्मली मोटा ही बाजरा जो नॉर्मल आता है आपके पास कहीं भी, तो वही यूज़ कर लो भाई। 1 किलो बाजरे में आपको 1 पाव के करीब जौ मिलानी है, वो जौ भी खा लेगा भाई। 1 पाव के करीब जौ मिलानी है 1 किलो बाजरे में भाई। मैं ये बता रहा हूँ और रिंग नेक वगैरह के लिए, रिंग नेक और रॉ पैरेट पहाड़ी जिसे कहते हैं भाई, मैं उसके लिए बता रहा हूँ। बजीज के लिए मैंने पहले बता दिया है ये भाई, मैं रॉ और रिंग नेक वगैरह के लिए, इंडियन रिंग नेक के लिए बता रहा हूँ भाई। तो भाई आपको 1 किलो बाजरा लेना है और 1 पाव जौ लेनी है। और 1 पाव जौ लेके भाई आपको अगर सूरजमुखी मिल जाएगा भाई, बीज सूरजमुखी भाई मैं आपको दिखा दूंगा। अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है भाई, वो मैं पूछ के भी आया था, आपको पहले बता दिया मैंने। तो भाई मैं वो भी बताऊंगा आपको। 1 पाव ही वो भी लेना है सूरजमुखी, और मिक्स करके भाई आपको दे देना है अपने रिंग नेक वगैरह को, पहाड़ी को। तो भाई अगर भाई आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो भाई वीडियो, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो भाई मेरा चैनल, और लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। थैंक यू भाई फॉर वॉचिंग मी।